अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि मेरे तमाम अहबाब खैर व आफियत से होंगे। मेरे अजीजों प्यारे भाइयों बुजुर्गों, अब इस वक्त का जो मौसम है सर्दी और गर्मियों के दरमियान का, इसमें नज़ला, खांसी, जुकाम और नमूनिया ये बहुत ज्यादा है। बच्चों को भी है, बड़ों को भी है, छोटे बड़ों सबको है। मेरा गला खुद खराब है, नमूनिया सबको हो रहा है। तो इस मौसम की खराबी में दो तीन काम आप करते रहें। उनमें से एक तो छोटी सी दवाई है, वो आप ले लें, जिसका नाम है कुश्ता करन अल ईल। कर्नुल ईल भी कह देते हैं इसको, कुश्ते को। तो ये पसली और सीने के दर्द में बहुत ज्यादा मुफीद है। बलगमी खांसी के लिए भी ये बेहद मुफीद है। आप इसको लें और इसको इस्तेमाल कैसे करें? 60 मिलीग्राम शहद में मिला लें, शहद में मिलाकर इस्तेमाल करें। दूसरी चीज आप ले लें रोगने सुर्ख। ये रोगने सुर्ख आप इसको लें और इसे लेकर सीने पर और पीठ पर इसकी मालिश करें। सीने पर इस तरह मालिश करें गले से नीचे तक, और पीठ पर भी इसकी मालिश करें। इंशाअल्लाह ये नमूनिये के लिए, नज़ला, खांसी, जुकाम के लिए बेहद मुफीद है। और एक काम ये भी करें, आप एक पानी का बर्तन लें, उसमें बहुत ज्यादा तेज गर्म पानी करें, उससे भपारा लें, यानी चेहरा उसकी तरफ को रखें और ऐसे सांस लें, बाहर अंदर की तरफ सांस लेंगे तो हमारे जो अंदर तक का जो इसका भाप है अंदर तक पहुंचेगी। जमे हुए बलगम को, सीने की खराश को, जलन को, दर्द को ये बेहद मुफीद और नाफे है, राहत पहुंचाएगी। तो आप ये काम करें, मौसम से बचें, गर्म ठंडे से बचें, दरमियानी चीजें इस्तेमाल करें।